বন্ধুবান্ধবসকল স্বাগতম জানাইছোঁ টিউৰিং টেলছৰ অন্য এটি ভিডিঅ'লৈ। আজিৰ ভিডিঅ'টো একেবাৰে ইণ্টাৰেষ্টিং আৰু একেবাৰে ইম্পৰ্টেণ্ট ভিডিঅ'। আপোনালোকৰ মাজত কিছুমান কথা আপোনালোকৰ মাজলৈ আনিছোঁ, কথাখিনি মোৰ নিজা নহয়, কাৰ হয় গোটেইখিনি গম পাব। তো ভিডিঅ'টো আপোনালোকে শেষলৈকে চাই থাকিব, গোটেইখিনি গম পাব। তো আহক আজিৰ এই ভিডিঅ'টো আৰম্ভ কৰোঁ। চাওক, আপোনালোক সকলোৱে গম পায় যে ঝাৰখণ্ড আৰু মহাৰাষ্ট্ৰত নিৰ্বাচন আহি আছে আৰু নিৰ্বাচনটো নৱেম্বৰৰ মাজভাগত আৰু শেষৰ ভাগলৈকে অনুষ্ঠিত হ'ব। আৰু সেই নিৰ্বাচনত গৈছে অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া প্ৰচাৰ কৰিবৰ কাৰণে। আৰু সেই সময়তে বিহাৰৰ সাংসদ, চাৰিবাৰৰ সাংসদ পাপ্পু যাদৱ, তেখেতে কিছুমান কথা উত্থাপন কৰিছে, কিছুমান কথা কৈছে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক লৈ, যে কি কি কথা আহিছে সেই কথাখিনি মই আপোনালোকক ক'ম বাৰু। এক নম্বৰ হৈছে যে সাৰদা কেলেংকাৰী, তাৰপাছত লুইচ বাৰ্জাৰ কেলেংকাৰী আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ কেলেংকাৰীত নাম সাঙুৰ খাই আছে অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা। তাৰ পাছত কৰোণা মহামাৰীৰ সময়ত যে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ সহধৰ্মিনী ৰিণিকী ভূঞা শৰ্মা, তেখেতৰ কোম্পানীৰ পৰা কিনা হৈছিল পাৰ পিপিকিত 990 টকা, পাৰ পিপিকিত আছিল 990 টকা, কিন্তু বেলেগৰ পৰা কিনা হৈছিল 600 টকা, কিন্তু নিজৰ কোম্পানীৰ পৰা কিনা হৈছিল 990 টকা। তাৰে লগে লগে ফ্লাইঅভাৰৰ নামত 45 লাখ টকাৰ ঘোটালা, তাৰে পাছত 10 কোটি টকা ৰাজসাহায্য হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ পত্নী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা চি এম হৈ থাকোঁতে, তাৰে লগে লগে অন্য অন্য কিছুমান বস্তু সাঙুৰ খাই আছে, যিবিলাক গোটেইখিনি উত্থাপন কৰিছে লোকসভাৰ সাংসদ পাপ্পু যাদৱে। আৰু কিছুমান ছাবচিডি লাভ কৰিছে প্ৰাইডিষ্ট এণ্টাৰটেইনমেণ্ট প্ৰাইভেট লিমিটেড, আৰু তাৰে লগে লগে বন্দিয়া প্ৰাইভেট ইণ্টাৰনেশ্যনেল স্কুল আৰু অন্যান্য কিছুমান কথা তেওঁ গোটেইখিনি উত্থাপন কৰিছে। সেইখিনি কথা মোৰ নামৰ আগতে কৈছোঁ, পাপ্পু যাদৱ কি কৈছে সেইখিনি আপোনালোকে শুনি লওক। কিষাণ সম্পদা যোজনা ঘোটালা শৰ্মা পৰ আৰোপ, উনকি সত্তা কে প্ৰভাৱ কি ৱজহ সে উনকি পত্নী কম্পানী কো কেন্দ্ৰ চৰকাৰ কে দ্বাৰা 10 কৰোড় ৰুপিয়ে কি ৰাশি দি গৈ 10 কৰোড়। शारदा चीट फंड घोटाला 2014 में इस घोटाले में शर्मा का नाम आया और सीबीआई ने उनके घर छापेमारी की पूरे तरीके से। उनकी पत्नी की कंपनी 990 रुपये में पीपी किट खरीदी गई उनकी पत्नी की कंपनी से, और दूसरे कंपनी से मात्र 600 रुपये में पीपी किट खरीदी गई। माफ, 990 उनकी पत्नी, ब्राइट ईस्ट इंटरटेनमेंट प्राइवेट लिमिटेड का 91% शेयर हेमंता की पत्नी और परिवार के नाम से हुआ। परिवारवाद, हेमंता की पत्नी, ब्राइट ईस्ट एंटरटेनमेंट प्राइवेट लिमिटेड का 51% शेयर हेमंत और उसके पत्नी और उसके परिवार के नाम। ये एक, अब आप इसके कुछ घटना सुन लीजिए जो आपको सर्व होगा कि ये इंसान नहीं कैसे जानवर। इनके बारे में मैं आपको 2021 में गुवाहाटी में फ्लाईओवर उद्घाटन के समारोह में 45 लाख रुपये खर्च हुए जिस पर आरोप लगा। असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा की पत्नी की कंपनी पर आरोप है उसने असम सरकार की अनुचित तरीके से सब्सिडी प्राप्त की, गलत तरीके से सब्सिडी। पप्पू यादव से जिमानखिनि माने सरु सुरा हक বা ডাঙৰ হওক ঘোটালা বুলি কয়, তাতে জড়িত হৈছে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা। আৰু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক আখ্যা দিছে গুণ্ডা হিচাপে আখ্যা দিছে। আৰু হিন্দু মুছলমানৰ নামৰ যিটো ৰাজনীতি, যিটো মিয়া মুছলমানৰ যিটো ৰাজনীতি, সেই ৰাজনীতিৰ ওপৰতো হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ কথাখিনি কৈছে পপ্পু যাদৱে। এইখিনি কথা আপোনালোকে চাই লওক কি কৈছে। शर्मा अवैध प्रवासी के मुद्दों को लेकर बयान दिए थे, बांग्लादेशी मुस्लिम नहीं, बिहार, यूपी और बंगाल,
के बेटी और मां को घर में रहते हुए इन्होंने जिंदा जलवाया था, और कई बलात्कार की घटना बेटी बिहार के परिवार के साथ उसी समय असम गैर असम, असामी गैर असामी के बीच इन्होंने जितना जुल्म बिहार झारखंड और बंगाल पर किया उतना जुल्म आप कभी नहीं सुन पाए। ये कितने बड़े हैं, ये जबकि मुस्लिम परिवार को प्रवासी खतरा ही बता रहे हैं। ये कहते हैं मदरसों के बंद, अतिक्रमण विरोध में पुलिस वर्सेस जब टकरा हुआ दूसरे प्रदेश के, तो इन्होंने मुस्लिम के नाम पर आरोप लगा करके सभी बिहारियों को वहां से बेदखल करवाया। लव जिहाद और जनसंख्या नियंत्रण, मैं दो बात कहना चाहूंगा आपसे कि हेमंत सोरेन जी जिनके भीतर क्रांतिकारी नायक के रूप में एक पर्सनैलिटी है, इसके पहले रघुवर दास यहाँ के सीएम, मुंडा जी सीएम अकल जे हिमंत विश्व शर्मा कथा कैसे सीटे ना झारखंड जाए जीवन डाँर डाँर कथा कैसे इतना मजते इलेक्शन आज हरियाणा, हरियाणा जाए कैसे जे एट सिलिंडार मूल्य दी 500 টাকা ये कि सम्भव ना अपना जो निकी आम सीटिंग सरकार आए बर्तमान कारेन्ट বিজেপি और সেই চৰকাৰখনৰ সময়ত চিলিণ্ডাৰ এটাৰ কিন্তু দাম হৈছে 900 পৰা 1000 টকা। কিন্তু হাৰিয়ানাত যায় কৈছে যে এটা চিলিণ্ডাৰৰ দাম হ'ব 500 টকা, দাম মানে দিব। এতিয়া বাৰু চৰকাৰ আহিলে কি কৰিব, তাৰে লগে লগে কি কৈছে যে অসমৰ যিমানবিলাক মহিলা আছে অমৃত বিক্ষণ যোজনাৰ লগত জড়িত 10,000 টকাকৈ দিম বুলি কৈছে। কি হ'ল আৰু সেইবিলাক, কেৱল যে মুখ্যমন্ত্রী হিমন্ত বিশ্ব শর্মার কথা কৈছে সেয়ে নহয়, অমিত শাহ নরেন্দ্র মোদীর গোটে কথা চিঠা যদি আছে এই খুলি দিছে, আপনাদের গোটেখানি চাই লোক আপনাদের গম পাব, আর আখ্যা দিয়া হয়েছে হিমন্ত বিশ্ব শর্মা গুন্ডা, চাই লোক আপনাদের সবিস্তারে বুঝি পাব। ঝাড়খণ্ড বনে কে বাদ লগভগ 80% সত্তা মে বিজেপি ডাবল ইঞ্জন কি সরকার রহি, দিল্লি মে 11 সাল আর ইয়াহ বিজেপি। मैं जानना चाहता हूं ये 20 साल की सरकार में जब 11 साल तक हमारे देश के आदरणीय प्रधानमंत्री जिनका 56 इंच सीना है, जो जिस प्रदेश में जाते हैं वहां गाली गलौज करते हैं, हमारी मां बेटियों का अपमान करते हैं, लव जहाज लैंड जहाज अगले बार लोकसभा में बिहार में अपमानित किए, बिहारियों को अपमानित किया, गाली दी। मैं यह जानना चाहता हूं कि जरा आप हमें यह बताइए, 20 साल आप रहे, 11 साल आप रहे, घुसपैठ जब बांग्लादेशियों का झारखंड में हुआ तो अमित शाह जी और राजनाथ सिंह जी अभी तक रिजाइन क्यों नहीं कर रहे, और ये आरोप रघुवर दास मुंडा जो लोग यहां मुख्यमंत्री थे उस पर एफआईआर लॉन्च क्यों नहीं हो रहा, इन लोग पर एफआईआर लॉन्च हो, ये घुसपैठी ये 2-4 साल में तो हुआ नहीं, यदि हुआ है तो ये तो आपके रिजल्ट में हुआ। तो इस देश के पीएम सीएम और डिफेंस मिनिस्टर को चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाना चाहिए ना, इससे बड़ा कायर कमजोर कभी कोई हो सकता है क्या। हेमंत जी की सरकार पर तो आरोप ही नहीं लग सकता, आप 20 साल रहे यहां और 20 साल में आपने नहीं निकाल पाया घुसपैठी को। ए दूसरा, नरेंद्र भाई मोदी जी आते हैं कहते हैं आपकी जमीन आपकी जमीन, नरेंद्र भाई मोदी जी सरकार किसकी है, और लैंड जहाज और लव जहाज मैं जानना चाहता हूं कि बीजेपी के सारे बड़े नेताओं की शादी किसकी कर, शीर्षस्थ नेता से लेकर के आज तक आपके लिए कोई कोड है या नहीं। और यदि लैंड जहाज की बात है तो पहले आप यह बताइए कि आदिवासी सरकार मिडिल क्लास और की व्यापारी और कॉमन लोगों की सरकार से आपको इतनी नफरत क्यों है, आप अदानी की सरकार क्यों बनाना चाहते हैं, आप आदिवासी की सरकार को क्यों खत्म करना चाहते हैं,
आप झारखंड के मिडिल क्लास के व्यापारियों को क्यों मिटाना चाहते हैं? आप अदानी को जाकर के झारखंड के व्यापारी को नष्ट क्यों करना चाहते हैं? आप अदानी की सरकार क्यों बनाना चाहते हैं? आप कब? और दूसरी चीज, यदि लैंड जहाज की बात आएगी तो आपकी सरकार बैठी भी कैसे? आप लैंड को छीन क्यों नहीं रहे? आप ले क्यों नहीं रहे? कानून काम क्यों नहीं कर रही है? इसका मतलब है कि आप संविधान और कानून को के रक्षक नहीं है, इसलिए भी आपको रिजाइन कर देना चाहिए। रोटी यही, ये जो गुंडे आकर के यहां 24 घंटा कहते हैं ये बंद ये बंद ये बंद, मैं इनसे पूछना चाहता हूं, कोरोना के समय साध के बारे में आपकी क्या ओपिनियन थी? 48 घंटा के अंदर जमात के अध्यक्ष साध को आपने आज तक गिरफ्तार क्यों नहीं किया? हिम्मत क्यों नहीं हुई? आपने नफरत मुसलमानों के बीच पैदा कर दिया लेकिन साध की गिरफ्तारी नहीं हुई। मैं आपसे जानना चाहता हूं मोदी जी, 11 सालों में आप भारत से भागे हुए क्रिमिनल, चाहे वो पैसा लेके गया हो चाहे संविधान का दुश्मन हो, जब आप उसको नहीं ला सके तो आपकी औकात कुछ नहीं है। आपको किसने रोका? कभी कांग्रेस ने रोका आपको अपराधी को लाने से? कभी कांग्रेस ने रोका आपको भारत के पैसे बाहर ले जाकर के बैठे वाले उनको लाने से? आपकी हिम्मत हुई? आप तो 2 दिन में पाकिस्तान को खत्म कर रहे, आप तो नतमस्तक हो जाते हैं। और जब चुनाव की बारी आती है तो आप हिंदू मुसलमान लैंड जहाज लव जहाज के सवाल पर, तो मेरा सवाल है हेमंत विश्व शर्मा गुंडा से, आप अपनी बेटी अपनी बहन अपने बेटे की शादी डोम चमार मलाह निसार केवट पासवान भुइया के घर करेंगे? मैं करने को तैयार हूं, आप करेंगे? बिल्कुल मुसलमान के घर में शादी नहीं करने देंगे, हम भी नहीं करने देंगे। क्या आप रोकेंगे आप बीजेपी के नेताओं को शादी करने से? आपने कानून लाया आज तक कि कोई इंटरकास्ट मैरिज नहीं होगा? लाइए कानून, है हिम्मत आपको तो। और सनातन में जो एसटीएससी है, हम अपने घर की शादी में कभी नहीं रोकेंगे किसी आदिवासी के घर में शादी होने से, चाहे मेरी बहन हो चाहे मेरी बेटी, स्वतंत्र विचारों के आधार पर। क्या आप आदिवासी के घर में जाकर के अपने बच्चों की शादी करेंगे? ये जो आप लव जिहाद, आपने क्या क्या कुकर्म करते हैं, आप असम में किए मणिपुर में किए, ये दुनिया नहीं देगा आपको। आप मणिपुर और असम बनाना चाहते हैं झारखंड को? झारखंड की जनता, 5 मुख्यमंत्री और नरेंद्र मोदी जी, 53% फैक्ट्री आपके रीजन में बंद हुई। एक एक्सप्रेसवे नहीं, 6 लेन नहीं, IT नहीं, IIM नहीं, इंजीनियरिंग कॉलेज नहीं, सेंट्रल कॉलेज नहीं, इंटरनेशनल सेंट्रल कॉलेज नहीं, एक एक्सप्रेसवे नहीं। 11 सालों में झारखंड को के एक एक इकोनॉमी को आप यहां से लूट के ले गए। और जब आप छत्तीसगढ़ की सरकार बनी तो 1900 एकड़ में आदिवासियों को आप अपने आर्मी के द्वारा भगाकर अदानी को पट्टा दे दिया। आप वही करना चाहते हैं झारखंड में? झारखंड के जल जंगल जमीन पर आपकी दीर्घ दृष्टि है। यह लड़ाई गुंडे बनाम इंसान की है, पीस ऑफ झारखंड की है, यह झारखंड की अस्मिता और स्वाभिमान की लड़ाई है। यह लड़ाई विकास वर्सेस नफरत के खिलाफ है, चाहे वो मैया योजना। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, हेमंत सोरेन जी की सरकार और कांग्रेस की सरकार ने आदिवासी सरला कोर्ट को लाया, आप क्यों रोक दिए? कांग्रेस और हेमंत सोरेन जी की सरकार के पैसे आप 1,36,000 क्यों रोक दिए? काहे? और 3 करोड़ झारखंड की जनता का 3 लाख करोड़ रुपया सहारा इंडिया, जिसको पप्पू यादव ने अगले सेशन में 10 बार उठाया सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर। हम अमित शाह जी से मिले कि बिहार और झारखंड का पैसा दे दीजिए, एक बार तसमस नहीं हुआ। मैं वादा करता हूं झारखंड के 3 करोड़ पीपुल से,
25 तारीख को लोकसभा खुलेगा, 26 को ज्वाइंट सेशन होगा, 27 को पहली लड़ाई मेरी झारखंड के 3 करोड़ जनता को उसके निवेश का पैसा लौटाने का होगा। और जब तक पैसा नहीं लौटेगा तब तक पप्पू यादव चैन से सदन को निकाले, ये मेरा वादा है झारखंड परिवार को। ये झूठ बोलते हैं, 1 रुपया नहीं देंगे। और मैं अभी हेमंत भाई से मिल के आ रहा हूं, सोरेन साहब से, मैंने उनसे आग्रह किया है कि आप जितनी संपत्ति है सहारा की उसको अधिग्रहण करिए और उसको बेच करके हम लोग लौटावे, इसके भरोसे ना रहे। वो गंभीर है, 3 करोड़ जनता का पैसा लौटेगा। हमने स्मार्ट मीटर को लेकर के हेमंत भाई को कहा, बोला पप्पू जी मेरे रहते हुए झारखंड के किसी लोगों पर बिजली का बोझ नहीं पड़ने, अभी हम सीधा वहां से आपके पास आए, हमारे यही इश्यूज थे मुख्यमंत्री जी से, सहारा बिजली ये सबसे इंपॉर्टेंट और लोन ऋण। तो आपके सामने हेमंत जी जैसा नेतृत्व और राहुल गांधी जी जिन्होंने कल कहा है मेरे जीते जी 50% आरक्षण का पाबंदी नहीं हो सकता, मैं इस पाबंदी को खत्म करके दम लूंगा। इस देश के ओबीसी ईबीसी और एसटी की एक ही आवाज तो बची, मात्र राहुल गांधी जी। और राहुल गांधी और नरेंद्र मोदी में एक फर्क कह के बात खत्म करता हूं, एक फर्क, राहुल गांधी अपनी जिंदान देकर हिंदुस्तान के संविधान लोकतंत्र और इंसानियत को बचाना चाहते, नरेंद्र मोदी दुनिया की जान लेकर संविधान लोकतंत्र नफरत के आधार पर देश को बांटना चाहता है, ये एक फर्क है सबसे बड़ा। एक आदमी जान देने के लिए तैयार है और एक आदमी जान लेने के लिए तैयार है। अब आप तय करिए इस देश का सबसे बड़ा विचार किसके पास है। फिर अंत में बहुत क्लियर है, झारखंड आकर के जितना ये बोल लिए ना, हम मुख्यमंत्रियां नहीं थे, हम कभी मुख्यमंत्री हो गए बिहार में और आ गए, ये पहुंचा तो इसको हम बॉर्डर पर ही उठा करके वहां बंद करेंगे कि बेल के लायक भी नहीं रहेंगे, आप बेफिक्र रहिए। इसको कैसे अभी तक हम आग्रह करेंगे यहां के शासन और चुनाव आयोग से कि हेमंत बिस्वा का रूम, उसका अड्डा, उसके प्लेन, उसके अटैची की चेक की जाए। जब भी वो प्लेन से आता है उसकी चेकिंग नहीं होती है मुख्यमंत्री के नाम पर उसकी, और ये जो मिनिस्टर आता है चेकिंग यदि नहीं होती है, यदि तीर धनुष से हम लोग अंग्रेज को भगाए थे तो आज तीर धनुष संविधान हमारे पास है, हम हेमंत बिस्वा को यहां से भगाएंगे और इसकी गुंडे छोड़ाएंगे। और जितना मैं घुमा हूं अभी तक सिर्फ एक नारा है हेमंत सोरेन, हर जाति बिरादरी की लेडीज की एक ही आवाज, हर जाति बिरादरी के मिडिल क्लास का आवाज कि बिजली 200 पर बिल माफ, हेमंत 40 लाख महिला योजना, बस एक ही आवाज है। और नरेंद्र मोदी जी की तरह अपने मियां मिट्ठू नहीं, हम जीते हैं, जनता कहती है कि मेरा बेटा को जितना ठोका है, जितना अपमानित किया है और हेमंत को जो मरवाने की कोशिश की है उसका जवाब हम लोग 13 और 20 को देंगे। पुनः एक बार महागठबंधन की सरकार राहुल गांधी के विचार और हेमंत का विकास के आधार पर यहां की सरकार बनेगी और झारखंड की जनता देश को बचाए। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। प्रश्न है, कोई प्रश्न? एक एक करके आरोप लगाया कि भ्रष्टाचार, बलात्कारी और जो पीड़ा, तो क्या कांग्रेस